हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल लिटिल स्कॉलर्स। आज हम जानने वाले हैं डोमेस्टिक एनिमल्स नेम। डॉग। डॉग को हिंदी में हम कुत्ता कहते हैं। डॉग यानी कि कुत्ता। कैट। कैट को हिंदी में हम बिल्ली कहते हैं। कैट यानी कि बिल्ली। काऊ। काऊ को हिंदी में हम गाय कहते हैं। काऊ यानी कि गाय। बफेलो। बफेलो को हिंदी में हम भैंस कहते हैं। बफेलो यानी कि भैंस बच्चों। डोंकी। डोंकी को हिंदी में हम गधा कहते हैं। डोंकी यानी कि गधा। गोट। गोट को हिंदी में हम बकरी कहते हैं। गोट यानी कि बकरी। शिप। शिप को हिंदी में हम भेड़ कहते हैं। शिप यानी कि भेड़। रैबिट। रैबिट को हिंदी में हम खरगोश कहते हैं। रैबिट यानी कि खरगोश। रैट। रैट को हिंदी में हम चूहा कहते हैं। रैट यानी कि चूहा बच्चों। डक। डक को हिंदी में हम बतख कहते हैं। डक यानी कि बतख। कैमल। कैमल को हिंदी में हम ऊंट कहते हैं। कैमल यानी कि ऊंट बच्चों। हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। हॉर्स यानी कि घोड़ा। मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। मंकी यानी कि बंदर बच्चों। पिग। पिग को हिंदी में सूअर कहते हैं। पिग यानी कि सूअर बच्चों। हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। हैन यानी कि मुर्गी बच्चों। पिजन। पिजन को हिंदी में हम कबूतर कहते हैं। पिजन यानी कि कबूतर बच्चों। पैरट। पैरट को हिंदी में हम तोता कहते हैं। पैरट यानी कि तोता बच्चों। फिश। फिश को हिंदी में हम मछली कहते हैं। फिश यानी कि मछली। बी। बी को हिंदी में हम मधुमक्खी कहते हैं। बी यानी कि मधुमक्खी बच्चों। टर्की। टर्की को हिंदी में हम टर्की कहते हैं। टर्की यानी कि टर्की बच्चों। लामा। लामा को हिंदी में हम लामा कहते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला जानवर है, पालतू। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।